Hello friends, good afternoon and welcome to EduSat Live Lectures. Dear friends, today we are going to talk about efforts for sound science outreach in post-independence India. To discuss this topic, we have with us our subject expert, Mr. Nimish Kapoor. Mr. Kapoor is scientist and head of Science Film Division, Vigyan Prasar, Department of Science and Technology, Government of India. Namaskar. Without further ado, I would like to welcome sir to our studios and request him to start the lecture. Welcome sir. Namaskar. Today we will discuss about the science outreach and efforts of science communication in post-independence India. First we will discuss about the scientific temper efforts of Pandit Nehru and our early science communicators to establish and to promote scientific temper in the country. Pandit Nehru, the first Prime Minister of independent India, laid a real emphasis on the development of science in India for societal development and spreading the spirit of science or scientific temper in the country. He explained the term scientific temper in his much acclaimed book, The Discovery of India, published in 1946. शुरुआती दौर आज़ादी के बाद जब पंडित नेहरू के प्रयासों से साइंटिफिक टेंपर को देश में इस्टेब्लिश करने के प्रयास आरंभ हुए ये वो दौर था जब देश आज़ाद हो चुका था और हमारे काउंसिल्स जो साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल रिसर्च या एग्रीकल्चर रिसर्च और मेडिकल हेल्थ के ये इस्टेब्लिश किए जा रहे थे और वो समय जब देश में साइंस की बात को ख़ासतौर पर हिंदी और हमारे वर्नाकुलर लैंग्वेजेस में प्रमोट किया जा रहा था डिस्कवरी ऑफ इंडिया में जो पंडित नेहरू ने साइंटिफिक टेंपर को और साइंटिफिक अप्रोच को जो डिस्क्राइब किया इट इज़ द साइंटिफिक अप्रोच द एडवेंचर्स एंड येट क्रिटिकल टेंपर ऑफ साइंस द सर्च ऑफ फॉर ट्रूथ एंड न्यू नॉलेज द रिफ्यूजल टू एक्सेप्ट एनीथिंग विदाउट टेस्टिंग एंड ट्रायल द कैपेसिटी टू चेंज प्रीवियस कंक्लूजन्स इन द फेस ऑफ न्यू एविडेंस द रिलायंस on observed facts and not on preconceived traditions, the hard disciplines of the mind, etc. All this is necessary not merely for the application of science, but for life itself and the solution of its mundane problems. Pandit Nehru ke prayason se jo scientific policy resolution hai, wo desh mein 1958 mein parit hua, the strong commitment to science of the government of India, headed by Pandit Jawaharlal Nehru, got expressed in the form of Scientific Policy Resolution, SPR, adopted by the Indian Parliament on March 4, 1958, जो कि एक टर्निंग पॉइंट था इस साइंस पॉलिसी रिजोल्यूशन में और इसके बाद से देश के जो हमारा वैज्ञानिक इस्टेब्लिशमेंट था साइंटिफिक संस्थान उनको ये कहा गया कि आपका ये ड्यूटी है एक साइंटिस्ट का ये कर्तव्य है कि वो साइंटिफिक टेंपर को अपने लैब के माध्यम से प्रमोट करे साइंस साइंटिफिक पॉलिसी रिजोल्यूशन क्या कहता है वो भी देख लें इट इज़ ओनली थ्रू द साइंटिफिक अप्रोच एंड मेथड ऑफ साइंस एंड द यूज़ ऑफ साइंटिफिक नॉलेज दैट एमिनिटीज बोथ मटीरियल एंड कल्चरल एंड सर्विसेज कैन बी प्रोवाइडेड टू एवरी मेम्बर ऑफ द कम्युनिटी द साइंस Scientific policy resolution asserted the government's commitment to foster, promote, and sustain by all possible means the cultivation of science and scientific research in all its aspects, pure, applied, and educational. Government of India, 1958. So, this way, jo bhi shakshik, pure, applied, ya jo shakshik mahol hai, jo science or scientific research hai, उन सभी के तरीके से साइंस साइंटिफिक टेंपर को प्रमोट करना और फॉस्टर करने के प्रयास आरंभ करने की बात साइंटिफिक पॉलिसी रिजोल्यूशन में कही गई साइंटिफिक टेंपर एज वन ऑफ द फंडामेंटल ड्यूटीज इन 1976 द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इनकॉर्पोरेटेड द डेवलपमेंट ऑफ साइंटिफिक टेंपर एज वन ऑफ द फंडामेंटल ड्यूटीज ऑफ एवरी सिटीजन थ्रू एन अमेंडमेंट टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया to develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform. Fundamental duties of every Indian citizen, White Part 4A, Article 51A H.
introduced as a part of 42nd Amendment of the Constitution of India in 1976. और इस अमेंडमेंट के बाद से देश के हर नागरिक का ये संवैधानिक दायित्व है कि हिंदुस्तान का नागरिक साइंटिफिक टेंपर विकसित करे. ह्यूमनिज्म एंड द स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म, यानी स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी, सवाल जवाब, प्रश्न पूछने की क्षमता और रैशनैलिटी, तार्किकता के विकास की बात इस 51AH के आर्टिकल में कही गई है और ये संवैधानिक जो दायित्व हैं उनकी श्रेणी में इसको रखा गया है. तो ये बहुत महत्वपूर्ण आर्टिकल 51AH, इसको आप नोट कर लें. आप चाहे जिस लेवल के छात्र हैं या शिक्षक हैं, आप अगर इसको सुन रहे हैं तो ये आप नोट कर लें कि हिंदुस्तान के हर नागरिक का ये कर्तव्य है कि वो साइंटिफिक टेंपर का विकास करे. साइंटिफिक टेंपर यानी वैज्ञानिक दृष्टिकोण, वैज्ञानिक सोच या वैज्ञानिक चेतना को विकास करने का जो संवैधानिक कर्तव्य है, दायित्व है, वो हर हिंदुस्तान के नागरिक के पास है. द सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान डॉक्यूमेंट अप्रूव्ड बाय द नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल स्ट्रेस्ड द नीड ऑफ साइंस पॉपुलराइजेशन फॉर इनकल्केटिंग साइंटिफिक टेंपर अमंगस्ट पीपल. और रिपोर्ट प्रिपेयर्ड बाय द वर्किंग ग्रुप ऑन साइंस एंड टेक्नोलॉजी ऑफ द प्लानिंग कमीशन फॉर द सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान, ये रिपोर्ट में क्या कहा गया ये भी आप सुन लें. द टास्क ऑफ क्रिएटिंग साइंटिफिक टेंपर इन ऑलमोस्ट ए नेसेसिटी एज रिपीटेडली स्ट्रेस्ड बाय पंडित जवाहरलाल नेहरू, इट इज़ इम्पॉर्टेंट नॉट ओनली फॉर द सोसाइटी बट ऑल्सो फॉर द वेरी ग्रोथ ऑफ साइंस इट सेल्फ एंड इट्स यूटिलाइजेशन इन द डेवलपमेंट प्रोसेस. It is time to give the idea of disseminating scientific temper an institutional mechanism with an appropriate design and framework. It may be necessary to consider the establishment of a national council to propagation of scientific temper. This should be examined further. ये भी एक बड़ा टर्निंग पॉइंट था. सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान के दौरान प्लानिंग कमीशन के वर्किंग ग्रुप ने साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक नेशनल काउंसिल बनाने की बात की. देश में उस समय तक साइंस कम्युनिकेशन या साइंटिफिक टेंपर को डेवलप या विकसित करने के लिए कोई भी इंस्टीट्यूशन मैकेनिज्म नहीं था. और इस बात ये जो बात कही गई नेशनल काउंसिल फॉर प्रोपोगेशन ऑफ साइंटिफिक टेंपर, ये भी एक बड़ी बात साबित हुई क्योंकि इस बात के बाद जो एक संस्थानिक इसका ढांचागत जो डेवलपमेंट हुआ, एक फ्रेमवर्क बनाया गया और उस फ्रेमवर्क का नाम दिया गया द नेशनल काउंसिल फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन, NCSTC, जिसे सन 1982 में एस्टैब्लिश किया गया. द नेशनल काउंसिल फॉर साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन स्पेशली डिजाइन टू डिसमिनेट साइंस एंड टेक्नोलॉजी, हेल्थ एंड इन्वायरमेंटल इशूज एट ग्रास रूट लेवल फॉर ले मैन फॉर फेलो सिटीजन्स ऑफ द कंट्री वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 1982 बाई द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एज इट्स नोडल एजेंसी फॉर कॉन्सेप्चुलाइजिंग, इम्प्लीमेंटिंग एंड कोऑर्डिनेटिंग लार्ज स्केल साइंस डिसमिनेशन एक्टिविटीज at the national level. Soon after its establishment, the council took up the task of creating much needed infrastructure for initiating science outreach activities in all the states and union territories of the country. Aur aaj ki tareekh mein National Council of Science and Technology Communication desh mein lambe samay se ग्रासरूट लेवल पे साइंस और टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन का भारतीय भाषाओं में और हिंदी में प्रचार और प्रसार का काम कर रहा है. और इस काउंसिल के जो खास प्रयोजन हैं, जो खास मकसद हैं, वो भी हम जानते चलें. यूटिलाइजेशन ऑफ वेरियस मीडिया फॉर साइंस आउटरीच बाय द नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन किस तरह से काम करता है. कम्युनिकेटिंग साइंस यूजिंग फोक मीडिया, यूज़ ऑफ मास एंड डिजिटल मीडिया फॉर साइंस कम्युनिकेशन एंड पॉपुलराइजेशन, यूज ऑफ सोशल मीडिया इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी आउटरीच और डिसेमिनेशन. तो ये खास तरीके हैं जिसमें मास मीडिया, डिजिटल मीडिया, जिसमें खास तौर पे इलेक्ट्रॉनिक, प्रिंट, सोशल मीडिया के साथ फोक मीडिया, इनके इस्तेमाल से ये काउंसिल क्या करता है
और आप इससे कैसे जुड़ सकते हैं, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है. नेक्स्ट स्लाइड में जो बातें बताई गई हैं, मेजर प्रोग्राम्स जो हैं वो आप जिससे जुड़ सकते हैं, जो आपके लिए डिज़ाइन किए गए हैं, जो देश के नागरिक के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, महिलाओं के लिए डिज़ाइन किए गए हैं, युवाओं के लिए डिज़ाइन किए गए हैं, वो क्या प्रोग्राम्स हैं, ये जानकारी आपको होनी चाहिए, तभी आप इनसे जुड़ पाएंगे. मेजर प्रोग्राम्स ऑफ नेशनल काउंसिल ऑफ SNT कम्युनिकेशन आर साइंस एक्सप्रेस क्लाइमेट एक्शन स्पेशल, जो 15 अक्टूबर 2015 से 7 मई 2016 के बीच चलाई जा रही है. और इसमें खास तौर पर जो क्लाइमेट चेंज और उससे संबंधित जो चीज़ें हैं उसको एक ट्रेन में डिज़ाइन किया गया है, और ये ट्रेन पूरे देश में भ्रमण कर रही है. और अगर ये आपके ज़िले में आती है, आप गूगल कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कि साइंस एक्सप्रेस क्लाइमेट एक्शन स्पेशल अभी कहाँ पर है और ये आने वाले समय में कहाँ आने वाली है. और अगर ये आपके शहर या इलाके में आती है तो अवश्य आप इसको विज़िट करें, ये निःशुल्क है. इस ट्रेन में आप जाएँ, देखें जो एग्जीबिशन, एक मूविंग एग्जीबिशन इसमें लगाया गया है, एग्जीबिशन ऑन व्हील्स हम कह सकते हैं. नेशनल चिल्ड्रेन साइंस कांग्रेस, नेशनल चिल्ड्रेन साइंस कांग्रेस एक बहुत बड़ा एक नेटवर्क है देश का, जिसमें डिस्ट्रिक्ट लेवल से इसकी शुरुआत होती है. अगर आप एक स्टूडेंट हैं क्लास 6 to 12 के, या आप एक टीचर हैं और आप टीचिंग कर रहे हैं स्कूल या कॉलेज लेवल में, तो आप नेशनल चिल्ड्रेन साइंस कांग्रेस से जोड़ सकते हैं. इसमें स्कूल कॉलेज के बच्चे अपना प्रोजेक्ट लेके जाते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल के बाद स्टेट लेवल और उसके बाद नेशनल लेवल, और कुछ इंटरनेशनल एक्सपोजर भी बच्चों को दिया जाता है. एक बहुत बड़ा नेटवर्क नेशनल चिल्ड्रेन साइंस कांग्रेस का, जिसे राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस के नाम से भी जाना जाता है, और हमारे पूर्व राष्ट्रपति स्वर्गीय अब्दुल कलाम साहब का इसमें काफ़ी इसे एसोसिएशन रहा. प्रोफेसर यशपाल इसमें लंबे समय से शामिल रहे हैं एज ए मेंटर, एज गाइड. नेशनल टीचर्स साइंस कांग्रेस, अगर आप एक साइंस के टीचर हैं या UGPG या रिसर्च कर रहे हैं, तो आप इस नेशनल टीचर्स साइंस कांग्रेस से जुड़ सकते हैं. आपने कोई भी इनोवेशन किया है साइंस टीचिंग के सिलसिले में, आप अपना प्रोजेक्ट, अपना पेपर, अपनी थीसिस इसमें सबमिट कर सकते हैं और नेशनल टीचर्स साइंस कांग्रेस का पार्ट बन सकते हैं. हर साल इसका आयोजन देश में किसी एक शहर में किया जाता है. इनिशिएटिव फॉर रिसर्च एंड इनोवेशन इन साइंस, ये आयरिस के नाम से जो कॉलेज और स्कूल लेवल पे बच्चों को साइंस प्रोजेक्ट के लिए प्रोत्साहित करता है. इंडियन इनोवेशन इनिशिएटिव, जो इनोवेशन की बात करता है देश में, आपको बता दें हमारी जो पॉलिसी साइंस और टेक्नोलॉजी की है वो 2013 में साइंस टेक्नोलॉजी और इनोवेशन पॉलिसी के नाम से जानी जाती है, और 2010 से 2020 का जो ये दशक है ये एक इनोवेशन डिकेड के नाम से इसको घोषित किया गया है. और इस समय देश में डिजिटल इंडिया और इनोवेशन के लिए जो आज राष्ट्रीय दिवस, हमने कल राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया है, उसका भी यही टाइटल था कि किस तरह से हम डिजिटल इंडिया के तहत इनोवेशन को बढ़ावा दें. और इंडिया इनोवेशन इनिशिएटिव I3 के नाम से जाना जाता है. रीजनल इनोवेशन साइंस हब्स फॉर इनोवेटर्स, अगर आप एक इनोवेटर हैं, ग्रास रूट लेवल पे आपने कुछ इनोवेशन किया है साइंस और टेक्नोलॉजी, एनवायरनमेंट या हेल्थ से संबंधित, तो आप रीजनल इनोवेशन साइंस हब से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जिसे ऋषि के नाम से भी जाना जाता है. आप गूगल में ढूंढ सकते हैं इसके केंद्र कहाँ हैं देश में, और आप ऋषि से संपर्क करके अपने इनोवेशन को इससे जोड़ सकते हैं, और एक नेशनल लेवल पे आपको प्रोत्साहन दिया जाता है. हेल्थ एंड न्यूट्रिशन थ्रू कम्युनिटी रेडियो, देश में एक बड़ा नेटवर्क कम्युनिटी रेडियो का है, और नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन कम्युनिटी रेडियो में आज़ादी के बाद से जब से ये गठित हुआ है 1982 से, एक बहुत ये प्रयास जारी हैं कि रेडियो के माध्यम से कैसे साइंस को डिसेमिनेट किया जाए. और अगर आपके इलाके में कम्युनिटी रेडियो चलाया जा रहा है, आपके कॉलेज में, यूनिवर्सिटीज़ में कम्युनिटी रेडियो रन हो रहा है, तो आपको नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन न केवल फंडिंग करेगा बल्कि रेडीमेड प्रोग्राम्स भी अवेलेबल कराएगा, जो आपके रेडियो स्टेशन के ज़रिए आप उसको ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं. और ये भी आप नोट कर लें, ये फंडिंग एजेंसी है नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन, जहाँ पर साइंस और टेक्नोलॉजी इनोवेशन के आप जो प्रोजेक्ट आप करना चाहें उसके लिए आपको फंड्स की आवश्यकता है, तो आप यहाँ पर अप्लाई भी कर सकते हैं NCSTC में. उसके अलावा इको इंटरप्रिटेशन एंड इको मीडिया फॉर वॉश फ्यूचर, इको यूरेखा के नाम से ये और वॉश एजुकेटर्स, ये दो प्रोग्राम चल रहे हैं जो कि इकोलॉजी, हेल्थ एंड हाइजीन और पानी, वाटर की बात करते हैं. अगर आप पानी से संबंधित, हाइजीन से संबंधित कुछ काम करना चाहते हैं तो भी यहाँ पर फंडिंग की संभावनाएं NCSTC में आपके लिए उपलब्ध हैं. एकेडमिक ट्रेनिंग कोर्सेज इन SNT कम्युनिकेशन, देश में अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में जो साइंस और टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन के मास्टर्स लेवल पर कोर्सेज चलाए जा रहे हैं, MSc की जो डिग्रीज दी जा रही हैं, उनको जो इनिशिएट किया है, जो डेवलप किया है, जो
कैटलाइज किया है वो भी NCSTC ने किया है. उसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन प्रोग्राम फॉर स्टूडेंट्स, यूजी पीजी और स्कूल कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए बहुत सारे साइंस और टेक्नोलॉजी के संचार के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, जिनकी जानकारी आप गूगल कर सकते हैं, NCSTC डालेंगे तो आपको वो सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी. एक्सप्लेनिंग साइंस बिहाइंड मेरेकल्स, जो हमारे रूरल इंडिया में समस्या है और हमारे अर्बन शहरों में भी बहुत से भागों में जो जादू टोना और टोटका और ऐसी जो पुरानी चीज़ें चली आ रही हैं, उनका खात्मा एक साइंटिफिक थिंकिंग को आगे लाकर कैसे किया जाए, इसके लिए भी एक्सप्लेनेशन मुहैया कराता है. बहुत सारे प्रोग्राम हैं NCSTC के जिसमें ये देशवासियों को जागरूक किया जाता है कि वो ये टोना जादू छोड़कर साइंस को अपनाएं और एक साइंटिफिक थिंकिंग और रैशनैलिटी को अपनाएं. इसके बाद 1982 के बाद विज्ञान प्रसार 1989 में इस्टेब्लिश किया गया और ये भी आज़ादी के बाद देश में एक बड़ा क्रांतिकारी कदम था, जिसमें कि साइंस और टेक्नोलॉजी को कैसे फर्दर एक इम्प्लीमेंटेशन के तौर पर आगे ले जाया जाए. NCSTC जहाँ फंडिंग करता है और विज्ञान प्रसार इन प्रोग्राम्स को इम्प्लीमेंट करता है. ऑब्जेक्टिव ऑफ विज्ञान प्रसार फंक्शंस एज ए रिसोर्स कम फैसिलिटेशन सेंटर फॉर SNT कम्युनिकेशन, डेवलप्स रिसर्च बेस्ड इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन मॉड्यूल्स, बिल्ड्स कैपेसिटीज ऑफ साइंस कम्युनिकेटर्स एंड नेटवर्क्स, डेवलप एंड मार्केट सॉफ्टवेयर फॉर SNT popularization in many languages, use multiple media tools including audio, video, radio, TV, print kits, etc., assess appropriateness of communication media tools and adapts them for local use, and undertake theme-specific nationwide science popularization programs, campaigns. Basically, the mandate of Vigyan Prasar is to disseminate science and technology at grassroots level among various stakeholders, from student to youth, women to farmers, villagers to urban citizens, panchayat leaders to industry policy makers, and issues like global warming, climate change, genetically modified food, then nuclear technology, nuclear energy, and lot of other issues need to be communicated at grassroots level in easy and simple language, in vernacular languages in the country. And Vigyan Prasar is taking care for all those issues and addressing for the citizens of India to make them understand about the science and technology. And this is the main objective of Vigyan Prasar. And besides these objectives, Vigyan Prasar is very active in various campaigns like grassroots level, network of science clubs. Any members of students, or 11 or 12 number of students can establish a science club in their society or a school and link with the Vigyan Prasar. Or any beside this science club network, Vigyan Prasar have a publication division. Vigyan Prasar publishes books and popular science magazines and journals. And uske alawa Vigyan Prasar ke paas फिल्म एंड जो डिजिटल मीडिया है उसके लिए भी विज्ञान प्रसार देश में साइंस और टेक्नोलॉजी को ग्रासरूट लेवल तक ले जाने का काम कर रहा है इन कोलैबोरेशन विद वेरियस यूनिवर्सिटीज़, IITs एंड अदर स्टेक होल्डर्स एंड नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस. तो विज्ञान प्रसार और NCSTC के साथ एक अहम और बहुत ज़रूरी काम जो हो रहा है वो हो रहा है CSIR NISCIR में, काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च, जो आज़ादी के बाद से सक्रिय हुआ और उसकी देश में अभी तक लगभग 45 प्रयोगशालाएं हैं, जिसमें से एक प्रयोगशाला जिसे NISCIR के नाम से जाना जाता है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज. तो ये NISCIR जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि ये साइंस को कम्युनिकेट करता है और सूचनाओं के स्रोत यानी इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज को मुहैया कराता है. नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज NISCIR केम इनटू एक्जिस्टेंस ऑन 30th September 2002 विद द मर्जर ऑफ नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन NISCOM एंड इंडियन नेशनल साइंटिफिक डॉक्यूमेंटेशन सेंटर इन स्टॉक. बोथ NISCOM एंड इन स्टॉक, two premier institutes of the Council of Scientific and Industrial Research, CSIR, were devoted to dissemination and documentation of SNT information. तो इस तरह से NISCOM और INSTOC को मर्ज कर दिया गया और NISCIR को इस्टेब्लिश किया सन 2002 में
जिसका कि मेजर काम जो है वो साइंस और टेक्नोलॉजी के रिसर्च को पब्लिश करने के साथ ग्रासरूट लेवल पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को पहुंचाना, और जो निस्कॉम जो काम कर रहा था, निस्कॉम क्या था वो भी हम जानते चलें. नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन हैड बीन इन एक्सिस्टेंस फॉर द लास्ट 6 decades. First as 2 publication units of CSIR, which were merged to form the publication division, which was later named as Publications and Information Directorate, and in 1996 as NISCOM. Over the year, NISCOM diversified its activities, and through a host of its information products, comprising research and popular science journals, encyclopedic publications, monographs, books, and information services, it had been reaching out to researchers, students, entrepreneurs, industrialists, agriculturists, policymakers, planners, and also the common man. ये NISCOM काम कर रहा था लंबे समय से. और INSDOC क्या काम कर रहा था? INSDOC, Indian National Scientific Documentation Center, came into being in 1952 and was engaged in providing S&T information and documentation service through activities such as abstracting and indexing, design and development of databases, translation, library automation, providing access to international information sources, human resource development, consultancy services in setting up modern library cum information centers. INSDOC was also host to the National Science Library and the SARC डॉक्यूमेंटेशन सेंटर. तो इस तरह से NISCOM और INSDOC के मर्जर से NISCARE बना है, और कोर एक्टिविटीज़ NISCARE के क्या हैं ये भी जान लेते हैं. विद द फॉर्मेशन ऑफ NISCARE, ऑल द मल्टी फैसेटेड एक्टिविटीज़ ऑफ NISCOM एंड INSDOC हैव बीन अमलगमेटेड, मेकिंग NISCARE एन इंस्टीट्यूट कैपेबल ऑफ सर्विंग द सोसाइटी using modern IT infrastructure in a more effective manner and taking up new ventures in the field of science, communication, dissemination and S&T information management system and services. Broadly, the core activity of NISCARE will be to collect, store, publish and disseminate S&T information through a mix of traditional and modern means, which will benefit different segments of society. आप जानते हैं बहुत मशहूर मैगजीन है विज्ञान प्रगति एंड साइंस रिपोर्टर जो NISCARE पब्लिश करता है, और इसकी ज़्यादा जानकारी आप गूगल कर सकते हैं. साइंस रिपोर्टर और विज्ञान प्रगति में आप लिखना चाहें, अगर आप साइंस के विषयों में आप रुचि लेते हैं, आप लिखना चाहते हैं, तो आप साइंस रिपोर्टर और विज्ञान प्रगति में कंट्रीब्यूशन भी दे सकते हैं. बहुत सारे रिसर्च जर्नल्स भी NISCARE पब्लिश करता है, इसकी जानकारी आप ले सकते हैं, और अपना रिसर्च पेपर भी आप यहाँ भेज सकते हैं. अब हम देखेंगे कि किस तरह से देश में जो ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट्स जो साइंस कम्युनिकेशन के लिए हुए उसको हम एक बार नटशेल में दोबारा से जानने का कोशिश करेंगे. द ऑर्गेनाइज्ड एफर्ट अंडरटेकन बाय द NCSTC, नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन, विज्ञान प्रसार एंड ऑर्गेनाइजेशंस लाइक द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड इन्फॉर्मेशन रिसोर्सेज NISCARE अंडर द CSIR जिसका हमने अभी जिक्र किया. उसके अलावा द नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम NCSM led to the development of high quality communication materials for disseminating science at popular level in the form of books, magazines, including e-magazines, posters, charts, activity kits and demonstration experiments, audio video programs, street plays, dramas, puppetry, hands-on activities, origami, scientific toys, website, etc. National campaigns were also organized by NCSM, NISCARE, विज्ञान प्रसार एंड NCSTC. भारत ज्ञान विज्ञान जत्था और भारत जन ज्ञान विज्ञान जत्था, ये दो जत्थे देश में आरंभ किए NCSTC के बनने के बाद. 1982 के बाद से 1982 से 1985 और 86 तक ये जत्थे एक्टिव रहे. देश के हज़ारों लाखों गांव में, विलेजेस में ये जत्थे आम लोगों के माध्यम से पहुँचे, जिसमें पोस्टर्स, साइंटिफिक टॉयज, चार्ट्स, एक्टिविटी किट्स, डिमॉन्स्ट्रेशन, पब्लिक लेक्चर्स, कैंपेन्स, डायलॉग, बहुत सारी चीज़ें देश में हुई, और देश में एक साइंस का एक माहौल डेवलप हुआ. 80s का जो अर्ली 80s का जो दशक था, जब ये बात है NCSTC के बनने के तुरंत बाद की, 1982 के तुरंत बाद की, और इसमें प्रोफेसर यशपाल और उनके संग बहुत सारे वैज्ञानिकों का एक बहुत बड़ा दल, अरविंद गुप्ता, ये सब चीज़ लोग मौजूद रहे, और देश में एक अलग अलग जत्थे के रूप में ये जत्था गांव से गांव जाता था, पैदल यात्राएं होती थीं देश में, और ये वैज्ञानिक और साइंस कम्युनिकेटर्स का हजूम एक गांव से दूसरे, दूसरे शहर से तीसरे, और ये पूरा देश
को कवर किया गया इन वैज्ञानिक जत्थों के माध्यम से, और इन जत्थों के जरिए देश में एक साइंटिफिक टेंपर का माहौल प्रयास करने की कोशिश की गई, और वो नुक्कड़ नाटक के जरिए, वो ड्रामा के जरिए, पपेट्स के जरिए, हैंड ऑन एक्टिविटीज़ के जरिए, डिसमिनेशन लेक्चर्स एंड ऑल, तो एक बहुत व्यापक तरीके से ये काम हुआ, एक बहुत बड़े फ्रेमवर्क को बनाकर ये काम हुआ। नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम्स की हम बात कर लेते हैं। आज़ादी के बाद एक ये भी बड़ा अचीवमेंट हम जैसे कहेंगे, और ये दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क है साइंस म्यूजियम्स का, साइंस सेंटर्स का, जो कि एक सिंगल नोडल एजेंसी जिसको चला रही है। द लार्जेस्ट नेटवर्क ऑफ साइंस सेंटर्स म्यूजियम्स इन द वर्ल्ड अंडर ए सिंगल नोडल एजेंसी, प्लीज नोटेड, नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम जिसे कहते हैं, कोलकाता में इसका हेड ऑफिस है। एन ऑटोनोमस सोसाइटी अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वॉज फॉर्म्ड ऑन April 4, 1978। एक बड़ा कदम साइंस को पॉपुलर करने का देश में। NCSM एडमिनिस्ट्रेट्स 25 साइंस सेंटर्स म्यूजियम्स प्लेनेटेरियम्स स्प्रेड ऑल ओवर इंडिया। फॉलोइंग आर द नेशनल सेंटर्स ऑफ NCSM: साइंस सिटी कोलकाता, बिरला इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल म्यूजियम BITM कोलकाता, नेहरू साइंस सेंटर मुंबई, विश्वेश्वरैया इंडस्ट्रियल एंड टेक्नोलॉजिकल म्यूजियम VITM बेंगलुरु, एंड नेशनल साइंस सेंटर दिल्ली, ऑल हैविंग इट्स रीजनल सेंटर्स एंड डिस्ट्रिक्ट लेवल सेंटर्स, एंड दे आर popular among students and our citizens, and you must visit one of those centers in your city or nearby your city. So, ab yahan pe hum is lecture ko yahin pe viram denge, aur ye kuch baatein jo science communication ki post independence India mein aaram hui humne aapke saath share ki. नमस्कार, आज हम बात कर रहे हैं एफर्ट्स ऑफ साइंस कम्युनिकेशन इन पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया, और इसके लिए जो देश में आज़ादी के बाद जो प्रयास हुए उसमें जो अहम प्रयास नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन, विज्ञान प्रसार, नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम और NISCIR, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज CSIR, जो बात कर रहा है कैपेसिटी बिल्डिंग, ट्रेनिंग्स और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट इन टर्म्स ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड साइंस आउटरीच, देश में साइंस और टेक्नोलॉजी को किस तरह से आम जनता तक पहुंचाया जाए, आम जनता तक जोड़ा जाए, उसमें एक जो महत्वपूर्ण काम हो रहे हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि अभी हाल ही में जो हमारा साइंस और टेक्नोलॉजी पॉलिसी है उसको साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन पॉलिसी के नाम से 2013 में इसको डिक्लेयर किया गया है, जिसमें साइंस टेक्नोलॉजी में इनोवेशन भी जोड़ा गया है, यानी देश में आज इनोवेशन को साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में प्रमोट किया जा रहा है। और अगर हम इससे थोड़ा सा पहले जाएं और हम ये जो प्रयास हुए, जो ये पॉलिसी बनी सन 2003 में, वो क्या थी,
उसको भी हम देखेंगे कि जेनेसिस जो शुरुआती दौर इस पॉलिसी का और उसके बाद जो अचीवमेंट किस तरह से आज़ादी के बाद से देश में विज्ञान और तकनीक साइंस एंड टेक्नोलॉजी को ग्रास रूट लेवल पर प्रमोट करने के जो प्रयास आरंभ हुए उसको भी हम स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। इस साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी ऑफ 2003 द साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी ऑफ 2003 ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्लियरली हाईलाइटेड द नीड ऑफ टू स्प्रेड साइंटिफिक अवेयरनेस इन द कंट्री। इट स्टेटेड टू इंश्योर द मैसेज ऑफ साइंस रीचेज एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया मैन एंड वुमेन यंग एंड ओल्ड एडवांस साइंटिफिक टेम्पर अमंग देम इमर्ज एज ए प्रोग्रेसिव एंड इनलाइटेंड सोसाइटी एंड मेक इट पॉसिबल फॉर ऑल आवर पीपल to participate fully in the development of science and technology and its application for human welfare. Indeed, science and technology will be fully integrated with all spheres of national activity. आप देखें बहुत स्पष्ट तौर पे कहा गया है कि जो भी राष्ट्रीय गतिविधियां हैं उसमें साइंस एंड टेक्नोलॉजी को पूरी तरह से साथ लेके चलना है और साइंस एंड टेक्नोलॉजी की जो एप्लीकेशंस हैं वो किस तरह से ह्यूमन वेलफेयर मानव के कल्याण में लगाए जाने हैं और वो आदमी हैं महिलाएं हैं पुरुष हैं युवा हैं वृद्ध हैं और उन सभी को साइंटिफिक टेम्पर उनको तक पहुंचाना है। तो आप देखें एक इनलाइटेंड सोसाइटी की बात की गई है एक सजग जागरूक समाज की बात की गई है हमारी इस साइंस टेक्नोलॉजी पॉलिसी में। अब यहाँ से जो पॉलिसी शुरू हुई जैसा मैंने आपको बताया कि 2013 में इस साइंस टेक्नोलॉजी पॉलिसी में इनोवेशन को भी जोड़ दिया गया और आज नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन इंडिया बहुत महत्वपूर्ण काम कर रहा है। जो ग्रास रूट लेवल के इनोवेटर्स हैं उनका एक बहुत बड़ा नेटवर्क बनाया गया है हनी बी नेटवर्क और इस हनी बी नेटवर्क में यही शर्त है कि जो व्यक्ति विज्ञान का स्नातक या परास्नातक नहीं है वो एक आम आदमी है आम हिंदुस्तानी है वो चाहे रिक्शा चलाता है वो चाहे ऑटो चलाता है वो चाहे डेयरी चलाता है कोई व्यवसाय करता है या कोई और कोई जॉब करता है अगर उसने कोई इनोवेशन किया है वो इनोवेशन एग्रीकल्चर के सेक्टर का है हेल्थ के सेक्टर का है एनवायरनमेंट के सेक्टर का है या किसी भी ऐसी चीज़ों को प्रभावित करता है और उसमें साइंस और टेक्नोलॉजी के एप्लीकेशन सामने आते हैं तो उस इनोवेशन को और स्ट्रेंथन करके टेक्नोलॉजी में तब्दील करने का काम कर रहा है नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन इंडिया अहमदाबाद जो कि डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक प्रतिष्ठित एक बड़ा एस्टेब्लिशमेंट है अहमदाबाद में। तो अगर आप कोई इनोवेटर हैं या किसी इनोवेटर को जानते हैं जिसने साइंस और टेक्नोलॉजी में कुछ इनोवेशन किया है तो आप उसको नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन तक पहुंचाने में मदद कर सकते हैं जिसका मुख्यालय अहमदाबाद में है। और हम बात कर रहे हैं जो पोस्ट इंडिपेंडेंस आज़ादी के बाद जो देश में प्रयास आरंभ हुए हमने बात की हमारी साइंस पॉलिसीज़ की साइंस एंड टेक्नोलॉजी पॉलिसी 2003 साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन पॉलिसी 2013 जी हाँ और ये जो दशक चल रहा है सन 2010 से 2020 का ये दशक इस डिकेड को नाम दिया गया है डिकेड ऑफ इनोवेशन यानी आज देश में हमारी सरकारें इनोवेशन को बढ़ाने का बहुत प्रयास कर रही हैं वो चाहे डिजिटल इंडिया के अंतर्गत हो या डायरेक्ट साइंस टेक्नोलॉजी के साथ इनोवेशन को हम ले जाएं। साइंस एसोसिएशन ऑफ बंगाल हिंदुस्तान में आज़ादी के बाद इन 1948 जो बहुत महत्वपूर्ण काम हुआ हमारे प्रोफेसर सत्येंद्रनाथ बोस के ज़रिए एस एन बोस इंटायरली ऑन हिज ओन इनिशिएटिव हैड एस्टैब्लिश्ड एन ऑर्गेनाइजेशन बंगीय विज्ञान परिषद साइंस एसोसिएशन ऑफ बंगाल विद द फॉलोइंग स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स टू क्रिएट ए साइंटिफिक अवेयरनेस इन द सोसाइटी to foster scientific attitude among people and to make available information regarding recent developments in science. ये तीन ऑब्जेक्टिव थे जिसको लेके प्रोफेसर एस एन बोस ने बंगीय विज्ञान परिषद का को स्थापित किया। एक पॉपुलर साइंस मैगजीन कॉल्ड ज्ञान ओ विज्ञान नॉलेज एंड साइंस हैड ऑल्सो स्टार्टेड बोस एडवोकेटेड स्ट्रांगली फॉर द यूज ऑफ द मदर टंग इन हिज केस बंगाली In teaching and spreading science, even in those days, Bose went to the extent of proposing teaching of science in schools, colleges and universities in Bengali. Bose himself gave lectures in his MSc classes in Bengali. So, आप देखें कितना गहरा नाता प्रोफेसर सत्येंद्रनाथ बोस का
बंगाली भाषा, उनकी वर्णगुलर भाषा के साथ, उनके प्रदेश के साथ। उन्होंने खुद MSc की कक्षाएं बंगाली भाषा में लीं और जो नॉलेज और साइंस के नाम से, ज्ञान और विज्ञान के नाम से जो मैगज़ीन निकाली और उसको भी उन्होंने एडिट किया और उसमें आलेख लिखे। और उन्होंने ये प्रयास किया कि हम अपनी मातृभाषा में अपने एजुकेशन को, खासतौर पर साइंस एजुकेशन को आगे बढ़ाएँ ताकि समाज में एक साइंटिफिक अवेयरनेस फैला सकें, फॉस्टर साइंटिफिक एटीट्यूड, वैज्ञानिक सोच को आगे लाया जा सके, टू मेक अवेलेबल इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग रिसेंट डेवलपमेंट इन साइंस और विज्ञान के क्षेत्र में जो नए डेवलपमेंट हो रहे हैं उनको, सूचनाओं को आगे ले जाया जा सके। तो ये सोच प्रोफेसर सत्येंद्रनाथ बोस की 1948 के भारत में, जो बंगाल से शुरू हुई और इसका असर देश के अलग अलग भागों में पड़ा और आज़ादी से पहले जो काम उड़ीसा, गुजरात, केरल, तमिलनाडु में हो रहे थे उसको भी एक नई दिशा SN बोस साहब दे गए आज़ादी के बाद। इनॉग्रल नोट ऑफ बंगीय विज्ञान परिषद, साइंस एसोसिएशन ऑफ बंगाल, ये क्या कहता है ये भी देखें, जो एक ऐतिहासिक दस्तावेज है हिंदुस्तान का। डिस्पाइट द नीड ऑफ साइंस एट एवरी स्टेप, द इंडियन सिस्टम ऑफ एजुकेशन डज नॉट प्रिपेयर इंडियंस फॉर इट। The main obstacle so far had been the foreignness of the language through which education was being imparted. Today the tides have reversed. New hopes and aspirations are emerging. Now it is the duty and the responsibility of Indian scientists to popularize science through the vernacular medium and thus help create a healthy scientific attitude among the people. As a first step towards this effort, it has been resolved to form a Bangiya Vigyan Parishad. बहुत क्लियर प्रोफेसर SN बोस ने बताया कि हिंदुस्तान में जो विदेशी प्रभाव है, जो फॉरेननेस है, वो हमारे एजुकेशन पे, हमारे आचार व्यवहार में, हमारी बोली में, हमारे शैली में वो हावी है। और जब तक ये नहीं जाएगी, जब तक हम अपनी भाषा में नहीं पढ़ेंगे, बच्चे को पढ़ाएंगे, तब तक हम तरक्की नहीं कर पाएंगे। और ये हर वैज्ञानिक का कर्तव्य है, दायित्व है कि वो अपने वर्नाकुलर लैंग्वेज में, अपने भाषा में साइंस को लोकप्रिय बनाए, आम आदमी तक पहुंचाए। तो ये बहुत क्लियर संदेश जो साइंस एसोसिएशन ऑफ बंगाल बंगीय विज्ञान परिषद में आज़ादी के बाद प्रोफेसर SN बोस ने रखा। इसके साथ ही विक्रम ए साराभाई कम्युनिटी साइंस सेंटर की शुरुआत गुजरात में हुई। विक्रम ए साराभाई, फाउंडर ऑफ इंडिया स्पेस प्रोग्राम, एस्टैब्लिश्ड ए कम्युनिटी साइंस सेंटर, नाउ नोन एज विक्रम ए साराभाई कम्युनिटी साइंस सेंटर, लोकेटेड इन अहमदाबाद, गुजरात, टू इम्प्रूव द स्टेट ऑफ साइंस एजुकेशन इन द कंट्री एंड टू मेक स्टूडेंट्स वेल इन्फॉर्म्ड इन साइंस। और ये विक्रम ए साराभाई कम्युनिटी साइंस सेंटर आज नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन के साथ मिलकर बहुत अहम काम कर रहा है। जो विज्ञान रेल की हमने बात बताई उसमें भी बायोडाइवर्सिटी एक्सप्रेस विक्रम ए कम्युनिटी साराभाई सेंटर के माध्यम से चलाई गई देश में, और तमाम ऐसे विज्ञान को आगे बढ़ाने के, आम जनमानस में ले जाने के काम विक्रम ए साराभाई कम्युनिटी साइंस सेंटर करता आ रहा है लंबे समय से। दिस इंस्टीट्यूट हैज़ प्लेड एन इम्पॉर्टेंट रोल इन इंस्टीट्यूशनलाइजिंग साइंस पॉपुलराइजेशन एक्टिविटीज़ इन द स्टेट ऑफ गुजरात एज वेल एज इन द कंट्री। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ विक्रम ए साराभाई कम्युनिटी साइंस सेंटर, इस सेंटर्स के ऑब्जेक्टिव क्या हैं ये जान लेते हैं। दिस सेंटर इज़ डेडिकेटेड टू प्रमोट अमंगस्ट स्टूडेंट, टीचर्स एंड ले पब्लिक एंड अंडरस्टैंडिंग ऑफ द फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स इन्वॉल्व्ड इन द फिजिकल एंड बायोलॉजिकल साइंसेज एंड मैथमेटिक्स, द एक्विजिशन ऑफ साइंटिफिक नॉलेज एंड इनसाइट्स एज फार एज पॉसिबल बाय द प्रोसेस ऑफ इंक्वायरी थ्रू एक्सपेरिमेंट, ऑडियो विजुअल मीडिया एंड अदर मीन्स, टू स्टिमुलेट इंटरेस्ट, इनकरेज एंड एक्सपोज द प्रिंसिपल्स ऑफ साइंस एंड द साइंटिफिक मेथड टू एलिमेंट्री, सेकेंडरी एंड कॉलेज स्टूडेंट्स, टीचर्स एंड द जनरल ले पब्लिक, to be concerned with the role of education and ways of improving education in relation to the individual and the community as a whole, to make clear and social implication of science and technology. तो ये आज़ादी के बाद एक महत्वपूर्ण प्रोफेसर SN बोस के साथ ही विक्रम ए साराभाई, डॉक्टर साराभाई ने जो काम किया, जो एक जाने माने स्पेस साइंटिस्ट, उनके प्रयासों से कम्युनिटी साइंस सेंटर की स्थापना हुई जो आज भी एक्टिव तरीके से काम कर रहा है देश में, आम भाषा में साइंस को आम आदमी से जोड़ने का काम कर रहा है। मराठी विज्ञान परिषद, एक और महत्वपूर्ण काम ये हुआ
established 1966 mein. One of the major science popularizing organization in India is the Marathi Vidyan Parishad, MVP, which was established in 1966. It was the offshoot of efforts of a number of scientists and engineers in Maharashtra who wanted to take science to the public, as they were worried that scientific information was inaccessible to the majority of the Marathi-speaking people. After a decade of success in translating scientific books and articles into the local language and making them available to the vernacular schools and citizens, Marathi Vigyan Parishad efforts were to foment a scientific inquiry attitude among the population aiming at self-empowerment and social change. तो मराठी विज्ञान परिषद ने बहुत महत्वपूर्ण काम किया, खासतौर पर पूरे महाराष्ट्र में लोगों को और स्कूल एजुकेशन में वर्नाकुलर भाषा को लेके आए और साइंस की किताबें, साइंस की मैगजीन, साइंस की ग्रंथ, उपन्यास, बहुत सारे जो साइंस, टेक्नोलॉजी, हेल्थ और इन्वायरमेंट का लिटरेचर है, इसका अंग्रेजी से मराठी में अनुवाद किया गया। जयंत विष्णु नार्लिकर एक जाना माना नाम है जो टर्निंग पॉइंट्स में ख्याति प्राप्त वैज्ञानिक, वो भी इस मराठी विज्ञान परिषद के मेंबर्स हैं और आज की तारीख में मुझे ये बताते हुए ज़रा भी संदेह नहीं है कि मराठी विज्ञान परिषद इज़ द ओनली परिषद इन द कंट्री विद द लार्जेस्ट बिगेस्ट नंबर ऑफ साइंटिस्ट, और इसमें जयंत विष्णु नार्लिकर साहब के अलावा बहुत बड़ी तादाद में वैज्ञानिक इन्वॉल्व हैं, जो चाहे प्रोफेसर अनिल काकोदकर हों, बहुत सारे साइंटिस्ट इसमें इन्वॉल्व हैं जो महाराष्ट्र रीजन और उसके आसपास के हैं, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हैं, वो भी इसमें इस मराठी विज्ञान परिषद में इन्वॉल्व हैं। 1966 में इसको इस्टेब्लिश किया गया और मराठी विज्ञान परिषद खास तौर पर साइंस के हर उस एस्पेक्ट में काम कर रहा है जो आम आदमी से जुड़ा हुआ है, वो चाहे साइंस को, साइंस के फिक्शन की बात हो, साइंस नॉन फिक्शन, साइंस की कहानियाँ, साइंस की कथाएँ, साइंस की कविताएँ, साइंस के उपन्यास, साइंस की मैगजीन्स, साइंस की फिल्म्स, एक्सपेरिमेंट्स, शोध ग्रंथ, उन सभी का प्रकाशन मराठी भाषा में मराठी विज्ञान परिषद के प्रयासों से किया गया है। बहुत महत्वपूर्ण काम मराठी विज्ञान परिषद ने किया है। साइंस कम्युनिकेशन इन मराठी, ये कैसे काम किया गया है और इसकी शुरुआत कैसे हुई है, इसको भी जानते चलें। ए ग्रुप ऑफ सोशली कॉन्शियस साइंस राइटर्स केम टुगेदर इन द मिड 60s टू फॉर्म ए साइंस पॉपुलराइजिंग ऑर्गेनाइजेशन नोन एज मराठी विज्ञान परिषद। They felt that it was necessary to attempt to fill the lacuna that exists in the publication of Marathi literature for the masses. Group of intellectuals were acutely conscious of the fact that science today is locked in an ivory tower. It cannot remain there if it is to develop into something worthwhile and meaningful for the larger section of the society. In post-colonial India, English language is widely used for business and higher education, but English alone will not suffice. A large chunk of population does not know English either. Furthermore, since the language is foreign, the subject is steeped in esoteric jargon. Local language is very effective to convey knowledge, invoke creativity, connect individuals, enrich culture and induce social reforms. तो इस तरह का कुछ एक कॉन्सेप्ट लेने के बाद, जिसमें क्रिएटिविटी भी थी, नॉलेज को कन्वे करना भी बताया गया था, लोकल लैंग्वेज की बात थी, कनेक्ट इंडिविजुअल्स, आम लोगों को आपस में जोड़ने की बात थी, कल्चर को इनरिच करने की बात थी और सोशल रिफॉर्म्स की बात थी। तो इन सब के तहत इस मराठी विज्ञान परिषद का गठन किया गया, जिसमें कि ये जाना गया कि जो साइंस और साइंटिस्ट है वो एक आइवरी टावर में कैद रहता है, उसको वहाँ से निकाल के लाने की ज़रूरत है, प्रयोगशाला से विज्ञान को बाहर लाने की ज़रूरत है। और ये एक बहुत बड़ा काम, जिसमें एक बहुत अहम नाम आता है प्रोफेसर जयंत विष्णु नार्लिकर का, उन्होंने अकेले इतना काम करा है। गुणाकर मुले का नाम आता है, जो मराठी मूल के विज्ञान लेखक, जिन्होंने हिंदी में बहुत काम किया है। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि प्रोफेसर जयंत विष्णु नार्लिकर और गुणाकर मुले, मेरी बात को नोट कर लीजिए, इनका काम एक तरफ रख दें और हिंदुस्तान में बाकी सारा काम एक तरफ रख दें, तो गुणाकर मुले और प्रोफेसर जयंत विष्णु नार्लिकर का काम ज़्यादा भारी बैठेगा। इतना साहित्य का सृजन इन्होंने हिंदी, मराठी और तमाम प्रारूपों में किया है, जो न केवल शोध का विषय है, आप उस पर रिसर्च कर सकते हैं, बल्कि आप उनको पढ़कर
इतना इनलाइटन इतना रिच हो सकते हैं कि आपको साइंस और टेक्नोलॉजी का जो आम भाषा में आम लोगों तक पहुंचाने का जो सरोकार है और जो प्रक्रिया है, आप उनसे बहुत उसकी नज़ाकत से अच्छी तरह से आप वाकिफ हो सकते हैं। तो ये आप नोट कर सकते हैं। ऑब्जेक्टिव ऑफ मराठी विज्ञान परिषद क्या है वो भी आप आपको बता दें। मराठी विज्ञान परिषद वॉज फॉर्म्ड इन 1966 एंड ए कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्मुलेटेड स्पेसिफाइंग दैट द ऑर्गेनाइजेशन एम टू पॉपुलराइज साइंस थ्रू लोकल लैंग्वेज means Marathi and enrich Marathi language for expressing science, explicate and enhance importance of science in human life and use of science as a means of social criticism. However, the activities of the Marathi Vigyan Parishad have grown much beyond the scope of the objective set. The initial actors of Marathi Vigyan Parishad unanimously felt that propagation of science does not require any ideological platform. Rather, they argued for a common platform from which scientific knowledge aimed at bringing about rational thinking and attitudes. तो मराठी विज्ञान परिषद का ये काम आज आवश्यकता है कि देश के अन्य राज्यों में भी इस तरह के विज्ञान परिषदों का गठन किया जाए। और हम पिछले लेक्चर्स में चर्चा कर चुके हैं कि उत्तर भारत में भी मराठी विज्ञान परिषद से पहले एक बड़ा संगठन काम कर रहा है, विज्ञान परिषद प्रयाग, जिसके कामों को और ज़्यादा आगे प्रोत्साहित करने की आवश्यकता है। लेकिन आज हम जो बात कर रहे हैं वो बात कर रहे हैं पोस्ट इंडिपेंडेंट आज़ादी के बाद जो संस्थाएं देश में सामने आई हैं साइंस आउटरीच के लिए। इन पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया ए ग्रुप ऑफ नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस NGOs have played a very important role in popularizing science. Some of the important NGOs engaged in science popularization are. ये NGOs ऐसे हैं जो अपने आप में एक व्यापक संस्थाएँ बन गए हैं और बहुत लंबे समय से विज्ञान शिक्षा, विज्ञान संचार और प्रौद्योगिकी के संचार पर काम कर रहे हैं। केरला शास्त्र साहित्य परिषद KSSP केरला, सृजनिका एट भुवनेश्वर उड़ीसा, पश्चिम बंग विज्ञान मंच कोलकाता इन वेस्ट बंगाल, साइंस सेंटर ग्वालियर मध्य प्रदेश, एकलव्य भोपाल और होशंगाबाद दोनों जगह इनके केंद्र हैं। और अगर आप एजुकेशन के इनोवेशन पर काम कर रहे हैं तो एकलव्य इज़ द राइट प्लेस टू गो। आप विजिट करें और एजुकेशन में जो भी कुछ इनोवेशन पॉसिबल है वो सारा कुछ आपको एकलव्य में मिलेगा। NCSTC नेटवर्क न्यू दिल्ली ये एक विशाल नेटवर्क है और इसका ब्रांच हर एक हिंदुस्तान के हर एक डिस्ट्रिक्ट में है। नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन का ये नेटवर्क है जो कि चिल्ड्रन साइंस कांग्रेस कराता है, साइंस टीचर्स कांग्रेस करवाता है। इसके आयोजक हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आपको मिलेंगे और आप अपने कॉलेज स्कूल के माध्यम से NCSTC नेटवर्क को टच कर सकते हैं और इसके साथ जुड़ सकते हैं। असम साइंस सोसाइटी गुवाहाटी, मराठी विज्ञान परिषद मुंबई का हमने अभी काफ़ी उल्लेख किया, तमिलनाडु साइंस फोरम चेन्नई का हम उल्लेख आपको पहले कर चुके हैं और केरला शास्त्र साहित्य परिषद का भी जो प्री इंडिपेंडेंट इंडिया से काम करते आए हैं, पौंडिचेरी साइंस फोरम पुडुचेरी, हरियाणा विज्ञान मंच रोहतक हरियाणा, त्रिपुरा साइंस टीचर्स फोरम अगरतला, मध्य प्रदेश विज्ञान सभा भोपाल, विक्रम ए साराभाई कम्युनिटी साइंस सेंटर अहमदाबाद एंड जन विज्ञान वेदिका आंध्र प्रदेश। तो ये संस्थाएं ऐसी हैं जिन्होंने पोस्ट इंडिपेंडेंट आज़ादी के बाद से काम करना शुरू किया और देश में ग्रासरूट लेवल में वर्नाकुलर लैंग्वेज में हेल्थ हाइजीन साइंस टेक्नोलॉजी इनोवेशन और साइंस के संग क्रिएटिविटी साइंस एजुकेशन के साथ इनोवेशन जोड़कर ग्रासरूट लेवल तक स्कूल कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ के संग ये काम कर रहे हैं और इनका मकसद साइंस और सोसाइटी को कनेक्ट करना है। साइंस और सोसाइटी के बीच जो गैप है उसको ब्रिज करना है, उस पर एक ब्रिज बनाना है, एक सेतु बनाना है। तो ये संस्थाओं के संग आप जुड़ें। अगर आप इन इलाकों में रहते हैं जिन संस्थाओं के नाम यहाँ पे बताए गए, आप उनसे संपर्क करें और बतौर स्टूडेंट UG PG के स्टूडेंट या टीचर रिसर्चर आप इन संस्थाओं से जुड़कर अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। हर एक संस्था कोई ना कोई मंथली मैगजीन्स निकालती है, क्वार्टरली जर्नल्स पीरियडिकल्स निकालते हैं, कुछ रिसर्च जर्नल्स निकालते हैं, कुछ न्यूज़पेपर्स, कुछ वेब पोर्टल्स, कुछ ब्लॉग, कुछ फिल्म्स, कुछ पब्लिकेशंस, बुक्स, इनोवेटिव किट्स, मॉड्यूल्स, बहुत सारे काम देश में हो रहे हैं साइंस टेक्नोलॉजी
हेल्थ एनवायरनमेंट इनोवेशन को आम जनता तक ले जाने के लिए। उसमें आपका कंट्रीब्यूशन यहाँ बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप जब इससे जुड़ेंगे तो ये नेटवर्क ग्रो करेगा और आप अपनी सोसाइटी और अपने शहर तक इस नेटवर्क को ले जाएंगे। स्टेट लेवल साइंस आउटरीच, दीज ऑर्गेनाइजेशंस आर कैरिंग आउट साइंस आउटरीच एक्टिविटीज ऑन कंटिन्यूस बेसिस इन द रेस्पेक्टिव स्टेट्स। द स्टेट काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी एस्टेब्लिशमेंट in almost all the states are also supporting science popularization activities in these states. Today, a large number of individual science communicators are engaged in creating scientific awareness in the country. Science coverage in print and electronic media has substantially increased. Aaj state level mein, आप जिस भी स्टेट में काम करते हैं तो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसीज का जिक्र यहाँ पे किया गया, जिसमें विज्ञान प्रसार, नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस कम्युनिकेशन एंड इंफॉर्मेशन रिसोर्सेज NISCARE जो CSIR का एक भाग है, और इसके अलावा नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस म्यूजियम्स जो कि दुनिया का एक बड़ा नेटवर्क है जिसमें कि 26 से अधिक शहरों में विज्ञान के केंद्र, साइंस म्यूजियम या साइंस सेंटर्स इस्टेब्लिश किए गए हैं। तो अगर आप अपने स्टेट में, अपने शहर में इन संस्थाओं से जुड़ना चाहेंगे तो आप अपने स्टेट का जो आपका नेटवर्क है, काउंसिल है, स्टेट काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, उस पर आप संपर्क करें। हर एक उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, नॉर्थ ईस्ट, साउथ, सदर्न कंट्रीज, हर एक जगह पर साइंस टेक्नोलॉजी का एक काउंसिल होता है। कहीं पे साइंस टेक्नोलॉजी एनवायरनमेंट काउंसिल, कहीं पे काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी। उस काउंसिल के ज़रिए आप इन सेंट्रल लेवल का जो इंस्टीट्यूशन है यहाँ अप्रोच कर सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट्स को, अपने परियोजनाओं को यहाँ तक पहुँचा सकते हैं और एक स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कोलेब्रेशन है उसमें अपना एक रोल प्ले कर सकते हैं, अपना एक कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। पीपल्स साइंस मूवमेंट की हम बात करें देश में, मैंने आरंभ में बताया था कि भारत ज्ञान विज्ञान जत्था और भारत जन ज्ञान विज्ञान जत्था, ये जत्थे नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन ने 1982 के बाद से 80 के दशक में, हम कहें आरंभिक दशक में ये बनाए, और इसमें जो रोल रहा, पीपल्स साइंस मूवमेंट हैज़ इमर्ज्ड एज एन इम्पॉर्टेंट डायमेंशंस इन द फील्ड ऑफ साइंस popularization. The origin of PSM could be traced to the experiments and experience of Kerala Shastra Sahitya Parishad, KSSP. It catalyzed the networking of many NGOs in the country, which resulted in the formation of the All India People Science Network, AIPSN. जी हाँ, आज ये All India People Science Network के नाम से जाना जाता है, जिसने देश में केरला शास्त्र साहित्य परिषद के साथ और नेशनल काउंसिल ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन के साथ 1980 के दशक में विज्ञान जत्थे के रूप में, जिसमें विज्ञान सभाएं भी थीं, विज्ञान के व्याख्यान भी थे, नुक्कड़ नाटक भी थे और पोस्टर भी थे, नारे भी थे, बहुत सारी चीज़ें थीं जिनका मकसद था कि कैसे साइंस और टेक्नोलॉजी को ग्रास रूट लेवल तक पहुँचाया जाए। और अगर आप जुड़ना चाहते हैं ऑल इंडिया पीपल साइंस नेटवर्क से, आप इसे गूगल कर सकते हैं, आपके शहर में जो भी इसकी ब्रांच होगी AIPSN की, आप उसे जुड़ें और साइंस के मूवमेंट में अपना योगदान सुनिश्चित करें। और ऑल इंडिया पीपल साइंस कांग्रेस की हम बात करें, द फर्स्ट ऑल इंडिया पीपल साइंस कांग्रेस वॉज हेल्ड इन कैनानोर इन 1988। द मेन इश्यूज एड्रेस्ड बाय पीपल साइंस मूवमेंट PSM आर एनवायरमेंट, हेल्थ डेवलपमेंट, एजुकेशन एंड सेल्फ रिलायंस। द PSMs हैव on many occasions have triggered mass mobilization for questioning social development issues. Today, in India, a large number of science communication, dissemination, outreach and popularization activities are being carried out by government and non-government organizations. The major objective of science dissemination or popularization movements are perceived by the organizations and individual science communicators can be summarized as follows: making people aware of the recent developments in science and technology, enhancing the appreciation of the significance of science in their daily life, enabling people to take well-informed and rational decisions as well as strengthen their decision-making abilities,
developing scientific temper in the society, making young people interested in science, enhancing the level of public understanding of science. Yani aam janta ki vigyan ki jan samajh, vigyan aur technik ki jo jan samajh hai usko badhana, scientific temper ko promote karna, log pehle cheezon ko accept na kare, pehle jane uske baad mane, pehle cheezon ko parkhe uske baad accept kare, ye ability badhana aur logon ko science कैसे वो अपनी डेली लाइफ में अप्रिशिएट करेंगे, कैसे वो साइंस के अचीवमेंट को समझेंगे और उसे सराहेंगे, उसका जो सीधा या अपरोक्ष जो परिणाम है जो ह्यूमन वेलफेयर के लिए होता है, साइंस का कोई भी एक्सपेरिमेंट कैसे वो लोग उसकी अपनी समझ में अपने दायरे में ला पाएंगे, कैसे लोग जब सवाल करेंगे उसके जवाब साइंटिस्ट उनको उनकी भाषा में देगा, उनका लाइफ स्टाइल, उनका लिविंग स्टैंडर्ड और उनकी सोच बदलेगी. मकसद इतना ही है कि कैसे हम अपने डिसीजन को इन्फॉर्म्ड डिसीजन बनाएं, सोच समझ के निर्णय लेना, इन्फॉर्मेशन के आधार पर हमने अपने डिसीजन को लें. इन सभी प्रयासों का मकसद यही है. और जो मेजर चैलेंज है इंडिया में वो क्या है, अवेलेबिलिटी, अनअवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्स मटेरियल इन लोकल लैंग्वेजेस, इन वर्नाकुलर लैंग्वेजेस. द मेजर चैलेंजेस इन द फील्ड ऑफ साइंस आउटरीच and dissemination are creation of good resource material in local languages and networking of the organizations and individuals in the field. Aur jis din ye ho gaya, mujhe lagta hai ki desh mein jo andhvishwas, roodiyan, rumors, bebuniyad ke jo tark diye jate hain, wo chahe nuclear energy ke liye ho ya genetically modified food ke liye ho ya kisi aur cheez ke liye ho, wo khatam ho jayenge. लोग चीज़ों को जानने की चेष्टा करेंगे और अपने निर्णय कि उन्हें जिंदाबाद का नारा लगाना है या मुर्दाबाद का, वो सोच समझ कर लगाएंगे. उनके निर्णय ज्ञान आधारित होंगे, इन्फॉर्म्ड सूचना आधारित होंगे और उस ज्ञान और सूचना के साथ उनका वैज्ञानिक दृष्टिकोण या साइंटिफिक जो टेम्परामेंट है वो डेवलप होगा. On that note, I would like to thank sir for this very enriching discussion, and I would like to thank you dear friends for watching our show. Stay tuned and keep watching. Thank you. Namaskar.